दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि टाइपिंग किस तरह से हम करते हैं और किस तरह से अपना बेल्ट्रॉन का तैयारी करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मेरा बेल्ट्रॉन का एजुटेरिया का सेट है जो कि हम डेली लगाते हैं, और यहाँ पे जो है किरण पब्लिकेशन का भी प्रैक्टिस सेट है, और यहाँ पे एसके झा सर का कुछ पीडीएफ है जो कि निकलवाए हैं हम, और इससे जो है तैयारी करते हैं। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम जो है एक सेट लगा कर दिखाएंगे टाइपिंग का कि कितने मिनट में हम टाइपिंग करते हैं टोटल। तो चलिए टाइपिंग का सेशन को देखते हैं। देखिए दोस्तों, हमने टाइपिंग पूरा किया है, जो कि 10 मिनट का टाइम था, जो कि हम जो है 5 मिनट 1 सेकेंड में टाइपिंग को पूरा कर लिए हैं। टोटल वर्ड इसमें 250 रहना था, लेकिन 240 ही सेट हुआ था, तो 240 वर्ड था, जिसमें 233 वर्ड सही हुआ है और 7 जो है गलत हो गया है। जिसका स्पीड बात कर ले तो 46 है और ग्रोस स्पीड जो है 47 है। इसमें जो है 7 रोम हुआ था, इस वजह से जो है 46 हो गया है। तो टोटल स्पीड की बात करें तो 46 ही माना जाएगा, और 5 मिनट 1 सेकेंड में टाइप पूरा वर्ड हो गया है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने देखा अपना रिजल्ट को। तो आप लोग बढ़िया से तैयारी कीजिए और अच्छी तरह से जो है टाइपिंग का प्रैक्टिस कीजिए।